हेलो दोस्तों, राधे राधे। और ये सर्दी का मौसम आ चुका है तो सबके जुकाम खांसी बुखार ये तो डेफिनेट आएगा। तो दोस्तों मैं आपको तरीका बता देता हूँ। अगर किसी कोई भाई का अगर जुकाम अगर हो रही हो तो हल्दी ले लीजिए और दूध में मिला के उसको पी जाइए, आपकी जुकाम बंद। अगर किसी कोई भाई का अगर खांसी अगर हो रही है तो अदरक का रस और महू का शहद दोनों मिला के आप पी सकते हो, आपकी खांसी बंद। अगर खांसी बहुत तेज है तो आपको अदरक का टुकड़ा लेना है, उसको गर्म करके और मुंह में रखना है, आपकी खांसी बंद। अगर किसी कोई भाई को अगर बुखार है तो आप दालचीनी का काढ़ा बना के और आप पी जाइए और आपका बुखार बंद हो जाएगा। मेडिसिन खरीदने की कोई जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि सर्दी के मौसम में सबके होता है।